العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان عرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير والسراج المنير حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثاني عشر الإمام المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون تھوڑا یہ پنکھا نا تھوڑا اور دور کرو ایک سلوات پڑھیے محمد وال محمد سورہ مائدہ کی 55 نمبر کی آیت بہت مشہور آیت ہے اور آپ حضرات مجلسی لوگ ہیں تو مجلسیوں کو تو بارہا یہ آیت کان میں سنائی دیتی ہے اور اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے صرف اور صرف تمہارا مالک اللہ ہے اس کا رسول ہے اور وہ ہے جو ایمان لایا اور وہ ہے جو ایمان لایا جس نے حالت رکوع میں زکات دی یہ آیت کا ترجمہ ہے لیکن مسلمان نام ہی ہے اس قوم کا اس امت کا جو ہر بات پر اتفاق رکھے گی سوائے قرآن کے دیکھو بڑی عجیب فطرت ہے انسانوں کی مسلمانوں کی اپنے گھر کا مسئلہ ہوگا تو جھگڑا نپٹا لیں گے محلے کا ہوگا وہ بھی نپٹا لیں گے ٹھیک ہے قوم کا ہوگا وہ بھی نپٹا لیں گے قرآن کا ہوگا کہیں گے نہیں مانیں گے اور آپ حیران رہ جائیں گے یہ بڑی عجیب بات ہے کہ جس خدا کے ہم ماننے والے ہیں وہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں تو ہر حالت میں اللہ کی مضبوط رسی کو پکڑے رہنا چاہیے نہیں لیکن وہ مسلمان جس کو اللہ یہ کہہ رہا ہے وہی مسلمان اللہ کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں بقیہ سب کی بات ماننے کو تیار ہے آپ بہت حیران ہو جائیں گے اس بات کو واقعی جب اپنے اندر محسوس کریں گے کہ ہم ایرے غیرے نتھو خیرے کی بات ماننے کو تیار ہیں ٹھیک ہے نہیں ماننا ہے اور نہ مانیں گے تو کون اللہ کی بات آپ کہیں مثال میں آپ کے لیے مثال دیتا ہوں جو میں نے آیت پڑھی ہے نا اس میں کیا کہہ رہا ہے اللہ کہہ رہا ہے میں تمہارا مالک ہوں
मैं तुम्हारा वली हूं। और मुसलमान क्या करे, यहां वली का माना दोस्त के, अल्लाह हमारा दोस्त है, ठीक है। एक माना और क्या है, पूछिए भाई के अल्लाह अगर आपका दोस्त है, इसमें बड़ी जोर से अल्लाह ने बताया कि इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह, अल्लाह तुम्हारा दोस्त है। कहते हाँ, इस वली का माना दोस्त के। पूछिए और कोई माना है, और कोई माना भी है या नहीं है, तो कहते हाँ एक और माना भी है। तो क्या माना है, कहते एक माना वली का नासिर के भी है, मददगार के भी है, अल्लाह तुम्हारा मददगार है, ठीक है। पूछा और कोई मुसलमानों तुम्हें माना याद है या नहीं याद है, तो कहते हाँ एक माना और भी। कहते वो माना क्या है, कहते वो माना ये है कि अल्लाह हमारा हाकिम भी है। कहते और भाई और भी कोई माना है, कहते हाँ इसका और भी माना है। कहते क्या माना है, कहते अल्लाह हमारा मालिक भी है। कहते और माना है, कहते हाँ हमारा और भी माना, क्या अल्लाह हमारा सरपरस्त भी है। तो इतना माना निकालेंगे इस वली का कि एक मुसलमान खो ही जाए कि हमारा माना है क्या ये बता दो, है ना एक सवाल कि भाई इतना माना ढूंढ के लाए हो, तो अब ये बता दो कि भाई इन माना में, इन सारे मानी में अल्लाह ने कौन सा माना हमसे चाहा है। ये तो बहुत बड़ी बात है ना, आखिर ऐसा तो नहीं है कि अल्लाह हमें मिसगाइड करना चाहता था और उसने एक ऐसा लव रख दिया जिसके 70-70 माने हैं ताकि मुसलमान खो जाए, पता ही ना चले ऐसे मानी क्या है। ये है, ये तो नहीं है ना। अल्लाह ने एक ऐसी किताब भेजी जिसमें कहा लाराई बफी, जिसमें कोई शक नहीं है, हुदन लिल मुत्तकीन, और मुत्तकीन को हिदायत करने वाली है। तो अगर पता ही नहीं चलेगा मुत्तकी होता क्या है, तो हिदायत क्या करेगी। एक सलवात पढ़ी है मोहम्मद वाले मोहम्मद, लेकिन अब यही वली का माना अगर आपके घर में हो ना, तो मैं पूछ लूं तो उसमें कोई इख्तलाफ नहीं होगा। एक घर का सरपरस्त मर जाए तो आप पूछिए भाई आपके घर का मालिक कौन है, वली कौन है आपके घर का, तो कहना चाहिए हम सभी इस घर के दोस्तदार हैं भाई। इस घर में तो हम सब रहते हैं, तो सभी मोहब्बत करते हैं, दोस्त हम सभी दोस्त हैं। लेकिन वो जानते हैं कि ये जो घर को के बारे में पूछ रहा है कि भैया वो मर गए, तो अब घर का कौन वली है, वली कौन है इस घर का ये बताओ। तो ये नहीं कहेंगे कि सभी वली है, मगर अगर दोस्त माना है तो कह देने में कोई हर्ज ही नहीं है, सभी वली भाई घर को सभी चाहते हैं ना। अगर माना नासिर कहे तो ये कह देना चाहिए कि भाई सभी इस घर के मददगार हैं। लेकिन जब कोई भी पूछता है कि भाई फला साहब इस घर के मर गए, तो अब इस घर का वली कौन है, तो फौरन समझ जाते हैं कि यहां वली का माना दोस्त के नहीं है, मददगार के नहीं है, बल्कि क्या है, अब इस घर को संभालेगा कौन, नहीं यही माना निकालते हैं ना। तो जब अपने घर की बात आएगी तो वली का माना सही निकालेंगे, जब कुरान की बात आएगी तो फिर कहेंगे नहीं ये नहीं वो माना है ना। ये तो मैंने ये चुजबला कहा कि मुसलमान वो कौम का नाम है जो हर बात पर इत्तेफाक कर सकती है सिवाय कुरान। और अल्लाह क्या कह रहा है, कह रहा भाई मैंने तो ये किताब भेजी है किसके लिए, हिदायत के लिए। अच्छा अजीब ये है, मैंने अभी जो है देखा, जब इस किताब को गैर कौम के लोग पढ़ते हैं तो क्या इसी तरह हमारा माना निकलते हैं, जिस तरह हम निकलते उसी तरह वो भी निकलते। तो हैरान रह गया कि वो कहते हैं कि जब खुदा हमें मैसेज दे रहा है तो उसका मैसेज यूनिक होगा, उसका मैसेज ऐसा होगा जिसमें एक ऐसी बात होगी जो कायनात का कोई ना कर सकता हो, ठीक है। तो एक गैर कौम का इंसान जब कुरान पढ़ता है तो कहता है कि अल्लाह हमें डायरेक्ट मैसेज भेज रहा है
और ये मैसेज उसका बहुत अजीम होगा, ऐसा अजीम होगा कि कायनात के कोई आदमी ला ना सके। और मुसलमान क्या कह रहे हैं, मुसलमान कह रहे हैं अल्लाह ही हमें इधर उधर भटका रहा है। ठीक है, अगर नहीं तो आज तक वली होने में इख्तलाफ क्यों है बता दीजिए भाई। आज तो सारा इस्लाम में इख्तलाफ इसी बात का तो है ना कि वली कौन है। अल्लाह का अल्लाह वली है, अल्लाह का रसूल वली है, और अल्लाह के रसूल के बाद वली कौन है, है ना? सारा तो इख्तलाफ यही है ना। तो अब एक बात दिल चाहता है कहूं, क्या हम सब जबान के सबसे ज्यादा माहिर है सिवाय माजल्ला खुदा के? हम अपनी बात समझाते हैं, जब हम कोई बात करते हैं तो कोई ऐसा नहीं है कहता कि अच्छा आपने जो कहा है उसका तो हजार माना होता है, मैं कौन सा माना लूं। कभी आपने देखा है किसी को कि मैं आपसे बात करूं और आप कहो सलाम अलैकुम, तो आप मेरे सलाम को तो बहुत सारा माना होता है, आप किस माना में मुझे सलाम कर रहे हैं? कहना तो चाहिए ना, लेकिन कोई ऐसा सवाल नहीं करता। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बहुत वाज़े है कि हर आदमी जानता है कि ये सामने वाला मुझसे वही बात करेगा जिसको मैं समझता हूं, वो बात नहीं करेगा जो मैं नहीं समझता हूं, है ना। इसीलिए अब हम अल्लाह ही से पूछ ले, कहे अल्लाह तू ही बता दे हमें कि इस वली का माना क्या है। तो आज तक हम ये समझाते रहे कि भाई वली का माना हाकिम क्या है, तो लोग मानने को तैयार नहीं। आज हम उसकी उनकी जबान में बात करने लगे, कहते भाई आज तक आप क्या कहते हैं कि वली का माना दोस्त क्या है, वली का माना नासिर क्या है। आज हम आपसे पूछते हैं, आप ही से पूछ लेते हैं कि क्या अल्लाह ने ये जो आयत नाजिल की इन्नमा वलियुकुमुल्लाह, उसका माना नासिर ले ले। आप कह रहे हो तुम ले ले, अब बताइए ले ले या नहीं ले ले। अब तक तो हम लोग क्या कहते, अभी तक 1400 साल से हम उन्हें समझा रहे हैं, क्या समझा रहे हैं कि भाई वली का माना ये नहीं है जो तुम निकाल रहे हो। वली का माना ये है कि अल्लाह ने जिसको हमारा वली बना दिया उसको इतना ताकतवर बनाया कि पूरी उम्मत को उसके हवाले कर दिया, है ना। ये हम समझा रहे हैं उनको और वो नहीं समझ रहे, तो आज हम उनकी बात ले लें। कहते भाई आप कहते हो वली का माना नासिर के ना, हम आपसे कहे पूछ लेंगे बड़ा माशाल्लाह आपका अल्लाह नासिर है या नहीं है। आप कह दो ना भाई अल्लाह नासिर माना निकालना चाहिए, कोई मसला नहीं निकालो। तो हम आपसे यही पूछेंगे, अल्लाह जो कह रहे हैं हम वली हैं, तुम कह रहे हो अल्लाह हमारा मददगार है, ठीक है, बहुत अच्छी बात। आप कह दिए अल्लाह हमारा मददगार है और कोई माना ना लीजिए, आप कोई माना ले ही नहीं ला लीजिए। वैसे भी आप कहेंगे भाई अल्लाह ही से मदद मांगना चाहिए और किसी से मांगना भी नहीं चाहिए, तो जब ये कह रहे हो तो ये माना ले लो, लेकिन जो माना निकालना चाहो पहले ये सोच लेना, ये पहले गौर कर लेना, इसमें अच्छी तरह से सोच समझ के फैसला करना कि जब हम माना अल्लाह के लिए निकाल रहे हैं तो कोई ऐसी बात ना हो जाए कि हम मोमिन बनने के बजाय काफिर बन जाएं, है ना। कुरान है भाई, ये तो कुरान आपकी किताब नहीं है, ये कुरान तो अल्लाह की किताब है ना, उसने भेजा है, तो यकीनन वही माना बताएगा। और आप कह रहे हो नहीं हम ये माना ले, तो ले लीजिए। इसीलिए शायद अल्लाह कह रहा है अमा जो माना निकालना चाहते हो वली का निकालो, लेकिन पहले अल्लाह के लिए निकाल लो, बाद में रसूलुल्लाह की बात आएगी। जब अल्लाह के लिए निकाल लोगे तो फिर रसूलुल्लाह के लिए भी निकल आएगी और फिर अली अलैहिस्सलाम के लिए भी निकल आएगी। तो जो माना निकालना चाहो हमें कोई परेशानी नहीं है, लेकिन पहले यह सोच लेना, पहले यह सोच लेना कि यह माना अल्लाह के लिए पहले हमें लेना पड़ेगा। क्यों? उसकी जवाब उसका वही है कि अल्लाह खुद कह रहा है कि देखो जो माना लेना चाहो, मैं पहले तुम्हारा वली, मेरे बाद मेरा रसूल तुम्हारा वली, और तीसरे मरहले में वो वली जो नमाज में जकात देता है,
یہ بھی بڑی عجیب بات ہے. ایک بار اللہ نے کہا جب کسی نے انگوٹھی دے دی تو آیت نازل ہو گئی, اس کے بعد سینکڑوں انگوٹھیاں بک گئیں, صدقے میں چلی گئی, ایک بار آیت نازل ہوئی. اس کا مطلب ہے کہ اللہ بھی کسی خاص بات کو بتانا چاہتا تھا نا. اب ایک آیت اور پڑھتا ہوں میں. آپ پہلے سے سوال کریے بھائی, آپ ناصر کا معنی لینا چاہتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, پہلے اللہ کو ناصر بنا لیجئے. ہم کہیں گے اللہ ناصر, اللہ کا رسول ناصر, اس کے بعد وہ ناصر جو زکات دیتا ہے اور رکوع کی حالت میں. ہمیں کیا پریشانی, ہمیں تو کوئی پریشانی نہیں ہے. آپ یہ معنی نکالنا چاہتے ہیں, اس پر بھی راضی ہے ہم. اللہ ہمارا دوست, اللہ کا رسول ہمارا دوست, اور وہ ہمارا دوست جو رکوع میں, اس پر بھی ہمیں کوئی پریشانی ہے. لیکن ایک بار سوچ لیجئے گا, اس لیے کہ ایک بار ایک آیت دوسری پڑھنا چاہتا ہوں, وہ آیت پہ آپ غور کر دیجیے. وہ آیت کیا ہے؟ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. تو اے اللہ, اس سورہ مائدہ کی آیت میں ایک ہی ولی کو تو نے تین بار استعمال کیا, ٹھیک ہے, انما ولیکم اللہ, بس اب ولی دوبارہ نہیں سنا, وَرَسُولُهُ, اب ولی نہیں کہا, اِنَّمَا وَلِيُّكُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. اب کہیں ولی کا لفظ آیا نہیں, تیسرے میں جملے میں بھی کہیں ولی کا آیا نہیں آیا, لیکن اس آیہ کریمہ میں کیا کہہ رہا ہے اللہ, اَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولُو الْأَمْرِ. تو دوبارہ وَطِيعُوا کیوں آیا؟ اب پوچھئے مسلمانوں سے کہ ہمیں دیکھو, اطیعوا اطیعوا اللہ کہہ رہا ہے, اس کا معنی جس معنی میں اللہ کی ہدایت ہوتی ہے اسی معنی میں رسول اللہ کی. تو مسلمان بگڑ کے کہتے ہیں نہیں نہیں یہ ایسی بات نہ کر رہا. کیوں بھائی, لفظ اطیعوا تو دو بار آیا ہے نا, ایک بار اطیعوا اللہ, دوبارہ اطیعوا الرسول. تو آپ یہاں پر کہتے ہو کہ بھائی, ہم کہتے ہیں بھائی لفظ اطیعوا میں تو ایک زیر زبر کا بھی فرق نہیں ہے, جس طرح اللہ کی اطاعت اسی طرح رسول کی اطاعت. کہتے نہیں یہ بات نہیں کہنا. کہتے کیوں؟ کہتے اس لیے کہ دونوں کی اطاعت میں بڑا فرق ہے. پوچھے کیا فرق ہے؟ تو فرق بتاتے ہوئے کہتے کہ دیکھیے, جب اطیع اللہ کہا جاتا ہے تو اس کا معنی ہے کہ کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی اطاعت کرے گا, انکلوڈنگ رسول اللہ بھی اس میں اطاعت کریں گے, ٹھیک ہے. اطیع اللہ جب کہیں گے تو کائنات کا ذرہ ذرہ کس کی اطاعت کرے گا؟ اللہ کی اطاعت کرے گا. خود رسول اللہ بھی اس اطاعت میں شامل ہے, خود اولو الامر بھی اسی اطاعت میں شامل ہے نا. جب وہ شامل ہے تو پھر کہتے ہیں دوسرے اطیعوں میں کیا فرق ہے؟ ایک اطیعوں کا کہتے ہیں دوسرے اطیعوں میں فرق یہ ہے کہ ساری کائنات اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گی, لیکن اللہ تھوڑے ہی اطاعت کرے گا. تو اس کا مطلب بہت واضح ہو گیا نا, کہ جب لفظ اطیع اللہ کہہ رہا ہے اللہ, تو کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت میں اور رسول اللہ کی اطاعت میں فرق ہے. اطیع اللہ میں سب شامل ہے انکلوڈنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن جب اطیع الرسول کہہ رہے ہیں ہم تو پھر کیا ہے؟ اللہ تھوڑی شامل ہے, اللہ کے رسول اللہ کی اطاعت کرے گا نہیں, رسول اللہ تھوڑی اطاعت کرے گا, اللہ تھوڑی اطاعت کرے گا. اللہ کے رسول کی ہم پر سب پر واجب ہدایت کرنا. تو یہ بات کلیئر ہو گئی نا کہ اگر دو بار ایک لفظ استعمال کرتا ہے تو دو معنی ہوتا ہے, اور اگر ایک بار استعمال کرتا ہے تو ایک ہی معنی ہوتا ہے. تو میں نے یہ بات آپ کے لیے ثابت کر دی کہ قرآن نے کوئی فالتو لفظ استعمال نہیں کیا ہے, قرآن نے ایک ہی لفظ استعمال کیا ہے تو ایک معنی دے گا, اور اگر دو لفظ استعمال کیا ہے تو دو معنی دے گا. تو مفسرین کو کیا ہو گیا ہے؟ جب آئے ولایت آتی ہے تو کہتے ہیں ولی کا معنی کچھ اور, لفظ اطیعوا کا معنی آتا ہے تو کہتے ہیں نہیں نہیں وہاں ایک ہی معنی. میرے بھائی اسی کو ایک مثل ہمارے وہاں کہی جاتی ہے, ایک چھت دو ہوا, سنا ہی نہیں آپ نے یہ مثل؟ ایک چھت پہ دو ہوا چلتی ہے. دو ہوا کیسے چلتی تھی؟ یہ بڑی مشہور مثال ہے یہاں کہ جب اپنی مرضی ہوگی تو ایک طرف ٹھنڈی چلے گی ہوا, دوسری طرف گرم چلے گی, لیکن مرضی میری نہ ہو تو پھر کیا ہوگا؟
फिर वही समझूंगा जो। अब एक दलील लाकर देता हूं, देखिए दुनिया में इस मानव में कोई जो है शक कर ही नहीं सकता है। एक ऐसी दलील ला के देता हूं, और आप आकर सोचिएगा जाइएगा कि भाई ये जो अल्लाह कह रहा है इन्नमा वलियुकुम अल्लाह व रसूलुहू वल्लदीन आमनु अल्लदीन युकीमून अस्सलात व युतून अज़्ज़कात, इसका माना क्या है? देखिए इस दुनिया में विलायत जो है से बढ़कर कोई चीज नहीं है, और अगर कोई सही कंसेप्ट विलायत का समझता है तो यकीन जान लीजिए उससे बड़ा कोई मोमिन भी नहीं। शर्त यह है कि वो सही विलायत को समझता हो। आज ये सुन्नी किसी जमाने में अहले सुन्नत के उलमा ये नहीं मानते थे, लेकिन आज जो है ना आप उनकी तकरीरें सुनिए तो कहते हैं कि कोई काबे में इबादत करते करते मार दिया जाए, कोई जिंदगी भर रोजा रखे जिंदगी भी हज करे, लेकिन अहले बैत की विलायत को ना मानता हो अल्लाह सीधे मुंह उल्टे को जहन्नम में डाल दे, आज मानते हैं वो, ठीक है। लेकिन जब विलायत की बात होती है कि भाई विलायत है क्या चीज, तो उसके बारे में मसला क्या होता है? मसला यह नहीं कि वो नहीं समझते नहीं है, वो समझते बहुत अच्छी तरह से। मसला यह है कि अगर ये मान लेंगे तो तारीख में कुछ लोगों को ऊपर कैसे कर सकेंगे? एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद, मैं एक दलील देता हूं और उसके बाद आता हूं मसाइब के ऊपर। आप सोचिएगा ये बात मेरे लिए और आपके लिए भी, आप किसी चीज के मालिक हैं या नहीं अब तक? सवाल तो आप ही से कर रहा हूं, मालिक हैं किसी चीज के? क्या इस चीज के मालिक हैं? बोलिए क्या चीज? आफरीन, देखिए इन्होंने बहुत जिंदगी भर, हम मुंबई वाले तो इस बात को ज्यादा समझते हैं, और कहा मैं मालिक मकान हूं, ये सही बात भी है। अब मैं ये, अब खाली मुझे एक ही सवाल करना था, बाकी तो मैं खुद अब आपको इसी मिसाल से आता हूं। ये नहीं पूछूंगा कितने सौ मीटर के, सौ मीटर के तो सब हम पूछूंगे कितने स्क्वायर फिट के, है ना भाई? ये मुंबई वाले मीटर की बात नहीं करते, फिट की बात करते हैं, ठीक है। सौ फिट के, दो सौ, चार सौ, मान लिया बड़ा से बड़ा घर है दो तीन हजार फिट के आप मालिक हैं, है ना? तो कानूनी तौर पर मालिक है, वाकई मालिक है। अब एक सवाल मैंने बड़ा टेढ़ा किया है आपसे, आप वाकई मालिक हैं या कानूनन मालिक हैं? कानूनन मालिक है, ये भी जानते हैं कि मैं वाकई मालिक नहीं हूं, इसलिए कि वाकई मालिक में कानूनी मालिक में बहुत फर्क होता है। कहते क्या फर्क होता है? कहते मैं आपको यह बता दूं, फर्क यह है कि आप जो है कानूनी मालिक है तो किसी को किराए पे दे दीजिए, किसी को लीज पे दे दीजिए, किसी को बेच दीजिए, उसमें आके रहिए, ये सब कानूनी मालिक होना होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप उस घर को मुखातब होकर एक दिन बीमार होइए और बीमारी आपकी थोड़ा तूल पकड़ जाए, लंबी हो जाए, कह दिए ए मालिक मैं ए घर में तेरा मालिक हूं, अब मैं बीमार पड़ा मेरी खिदमत कर, आप पानी से कहिए ला एक गिलास पानी मिला दे, तो क्या कहेगा वो? क्या आप मर जाएंगे तो कोई आएगा एक बाल्टी पानी लेगा, आपको नहलाने के काम तो आ सकता हूं मैं, लेकिन आप कहेंगे मैं आपके मुंह तक पहुंच जाऊं, ये आपका कानूनी अख्तियार नहीं है। आप यहां सो सकते हैं, आराम से सोइए, कोई मसला नहीं है, लेकिन आप कहिए कि मैं आपके लिए दवा बन जाऊं, ये आपका हक नहीं है, ये कानूनी मालिक है आप, वाकई मालिक नहीं है। कहे मैं मर जाऊंगा तो तेरा क्या होगा? क्या यही तो मैं बताना चाहता हूं, घर होके मैं समझ रहा हूं, आप ही नहीं समझ रहे। ये कानूनी मालिक जो होता है वो घर में रहने का अख्तियार रखता है खाली, लेकिन उसकी चीजों को चाहे हकीकत तब्दील कर दे ये उसके बस की बात नहीं। आप
मेहनत से जो चीज सजा कर लाए, सजाए घर में, वो कानूनी अख्तियार है आपको सजाने का। लेकिन एक बार दीवार से कहिए, दीवार मेरे लिए जो है जल्दी से मोटरसाइकिल बन जाए और मुझे डॉक्टर तक पहुंचा दे, कहेगा तुम मर भी जाओगे तो मैं कब्र बन जाऊंगी लेकिन मोटरसाइकिल नहीं बन। नहीं, इसको कहते हैं क्या, कानूनी अख्तियार। आज यही वजह है, दो आदमी से मैंने, मेरा खुद का तजुर्बा है, दो आदमियों के बारे में, किसी बाप से पूछ लीजिए आपका बेटा कैसा है, तो बड़े आज के जमाने में तो बड़ी मुसीबत है, ये पूछ लेना ही मुसीबत है। कहते हैं मौलवी साहब क्या पूछ रहे हो, घर में बाप हो या ना हो कुछ फर्क नहीं पड़ता, मोबाइल हो बेटे के हाथ में, ये आप किसी बाप से पूछ लीजिए। हर बाप का एक मुश्तरका दर्द है यार, आप कभी छुड़ाइए तो छोड़ेगा नहीं, वो आपको छोड़ देगा, मोबाइल नहीं छोड़ेगा वो आपको छोड़ देगा। इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब बहुत वाज़े है, मैं कानूनी बाप हूं वाकई बाप नहीं हूं। कानूनी बाप हूं मैं इसका, लेकिन वाकई बाप नहीं हूं। अगर वाकई बाप होता तो मैं मजबूर हूं, वो अख्तियार वाला है, मैं अख्तियार होता वो मजबूर होता। आप जान लीजिए, अगर वाकई मैं होता तो वो मजबूर होता, मैं साहिब अख्तियार होता। लेकिन यहां क्या है, यहां उल्टा है, मैं मजबूर हूं और वो साहिब अख्तियार। यही वजह है परेशानी हमारी। इसीलिए आज किसी, मैं खुद एक बार किसी से करबला में, किसी बाप बेटा हमारे साथ ज़ियारत में थे, हमने एक बार उनको, आप बहुत मुरझाए हुए थे, तो पूछ लिया भाई कोई बात है, परेशान हो, कहते क्या बताएं, देखिए मौलवी साहब ये बेटा है मेरा नालायक बेटा। मैंने कहा ज़ियारत पे आए हो थोड़ा सा ध्यान रखो, अगर नालायक यहां कह दोगे तो कुछ भी करेगा इसकी दुआ कबूल नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि कानूनी बाप को अल्लाह ने इतना अख्तियार दिया है। तो यह बात वाज़े कर दिया मैंने कि कानूनी जो विलायत होती है वो और होती है और हकीकी विलायत कुछ और होती है। उसकी मिसाल भी है, आप देखिए, मैंने आपसे कहा ना कि कानूनी में आप बेच सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं, रह सकते हैं, लीज पे दे सकते हैं, लेकिन एक ईंट से कहिए कि मेरे लिए दवा बन जाए तो कहेगी मैं कब्र बनूंगी लेकिन दवा नहीं बनूंगी। नहीं, लेकिन यही वो जो साहिबा ने विलायत है, अगर वो दीवार से कह दे सोना बन जाए तो कह मैं अभी बने देती हूं, अगर वो पानी से कह दे दवा बन जाओ तो कह आप इशारा तो करें मैं इसके लिए दवा बन जाऊंगी, आप पानी से कहे कि इसको आग लगा दे तो पानी कहेगा बिल्कुल मैं इसको आग लगा दूंगी। आज पर बस तारीख नहीं, ये हकीकत है यहां। तो अल्लाह ने मुझे और आपको कानूनी तौर पे अख्तियार कुछ चीजों में दिया, लेकिन जिसको वली बनाया उसे कानूनी अख्तियार भी दिया और हकीकी अख्तियार भी दिया। और उसकी मिसाल हजारों। आप वाकई, मैं इस पांच मजलिस में चाहता हूं ये आपको एहसास दिला दूं, आपके अंदर उस यकीन को बढ़ा दूं कि एक बार अल्लाह की हिकमत बड़ी अजीब थी विलायत के बारे में। अल्लाह चाहता था कि ए कानूनी तौर पे किसी चीज के मालिक तुम अपने आप को वाकई मालिक ना समझो, बल्कि अपने आप को वाकई मालिकीन के हवाले कर दो। इसलिए कि तुम्हारा जो है, अगर तुमने अपने आप को उनके हवाले कर दिया तो तुम्हें इतना बाख्तियार बना देंगे कि तुम भी उसी तरह हो जाओगे जिस तरह वो है। इसीलिए आप देखिए, बड़ी अजीब सी बात लगती है, लेकिन आज मुसलमानों के मौर्रिख ने ये लिखा है कि अल्लाह ने अपने रसूल के लिए 3000
440 बार चीजों की हकीकत को बदल दिया, चीजों की हकीकत को बदल दिया। आप पूछो क्या बदल दिया, बहुत। अब आप अगर पूछे क्या बदल दिया तो बहुत सारी चीजें खाली मिसालें लाके आपके सामने अर्ज कर। फिरौन क्या कहलाता था अपने आप को, रब, कहते थे मैं तुम्हारा खुदा हूं। ठीक है, तो पूछे वाकई खुदा है या दिखावे वाला खुदा है, वाकई खुदा है या दिखावे वाले खुदा है। तो वो तो कहता था कि नहीं मैं वाकई खुदा हूं, लेकिन अल्लाह भी है, अल्लाह तो उसी का नाम है ना, कि कहता अच्छा ठीक है तू वाकई खुदा है ना, तो ये पानी पी के दिखा। देखिए अब जब एक इंसान को हमारे वहां कहते जब तक ऊंट पहाड़ के नीचे ना आए उस वक्त तक तो कुछ भी कह सकता था, लेकिन अब अल्लाह ने कहा तू कहता है ना मैं रब हूं तेरा, अना रब्बुकुम अला, कुरान में उसे कहा है फिरौन ने मैं तुम्हारा रब हूं और भी बड़ा वाला हूं, छोटा वाला नहीं हूं। तो चल अल्लाह ने कहा ठीक है बेटा तू बहुत रब रब बनने की कोशिश कर रहा है तो एक काम कर ये पानी पी के दिखा। अब वो पानी नहीं पी सकता था, बनी इसराइल से कहता था कि अमा तुम पीते हो तो पानी रहता है, मैं पीता हूं तो खून बन जाता है, तो एक काम करो तुम इतना करो कि अपने मुंह में पानी लेके मोरे मुंह में डाल दो। वो रब कितना मजबूर हो गया, जो इतना बड़ा रब था वो इतना बड़ा मजबूर हो गया कि एक अपने नौकर से कह रहा है कि अपने मुंह में पानी लेकर मेरे मुंह में डाल दो। आज अगर एक गिलास पानी हम पी लेना आप पी लें और किसी से कहिए कि ये पानी पी लो, कहे अच्छा तुम्हारे चूचा पी लेंगे हम। जो बड़ा वाला रब है वो खुद कह रहा है, इसका मतलब क्या है, कानूनी तौर पे बाख्तियार होना और है, वाकई अख्तियार होना और है। जब ये हाल देखा तो कहा मूसा मैं बंदा हूं अब रब नहीं हूं, एक झटके में इंसानों को गले बना दिया ना। आज यही चीज हर इंसान में हम देख सकते हो, जब तक ताकत है मेरे पास हाथ पैर चल रहे हैं, जो मर्जी आती करता हूं, झूठ बोलना है तो झूठ बोलता हूं, डाका मारना है तो डाका मारता हूं, क्या क्या बुराइयां करता हूं। एक बार बिस्तर पे आए और बीमार हो गए, कहते अब झूठ बोल, तू बड़ा ताकतवर था ना बोल। अच्छा अब कितना भी कहिए, अब चोरी करके दिखा, अब गस्म करके दिखा, तो बस कहेगा भैया दुआ कर दो मैं ठीक हो जाऊं, है ना। तू तो अपने आप को मालिक समझता था ना मेरा भाई, तो अब जरा मालिक ये दम नहीं दिखा। लेकिन एक ये है, दूसरा वो है कि अगर आपके दरवाजे पे आ जाए तो एक बीमार शिफा उठ के खुड़ा हो जाए, है ना। ये मालिक दोनों में कितना फर्क। आज हमारे पास रवायत मौजूद है, रवायत मौजूद है कि मौला इमाम हुसैन किसी की इबादत करने के लिए गए, इधर घर में दाखिल हुए कि अस्सलामु अलैकुम, और बीमार उठ के खड़ा हो गया। तो इमाम ने कहा तुम बीमार नहीं थे, उसने कहा आका उस वक्त तक बीमार था जब तक आप दरवाजे पे नहीं आए थे, जब तक आप दरवाजे पे नहीं आए थे उस वक्त तक बीमार था। आपकी सलाम, आपका सलाम मेरी सलामती की वजह बन गया। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो फर्क है ना, ये कितना अजीम फर्क है ना, ये फर्क, ये कितना अजीम फर्क है। इसी को कहा जाता है इल्मी जबान में, इसी को कहा जाता है हुकूमत वाकई, हुकूमत कानूनी और एक हुकूमत वाकई। अल्लाह जिसको वली बनाता है उसको कानूनी तौर पे खाली वली नहीं बनाता है, वाकई वली बनाता है, वाकई उसको हाकिम बनाता है। और मैंने कहा कि आज मुसलमान, ये मुसलमान कहते हैं अल्लाह ने अपने रसूल के लिए उनकी जिंदगी में 3440 बार हकीकतों को बदल दिया, नेचर को तब्दील कर दिया।
पानी का काम शफा देना नहीं है, लेकिन अल्लाह का रसूल अगर पिला दे तो शफा दे। हवा का काम यह है कि आपको सांस लेने में मदद करे, लेकिन हवा आपके लिए सवारी का सबब बने ये आपके बस की बात नहीं है, ये रसूलुल्लाह का काम। चांद के दो टुकड़े करना ये आपके बस की बात नहीं है, आप रोशनी से फायदा उठा सकते हो, ये रसूलुल्लाह का काम है कि हाथों से इशारा किया तो चांद दो टुकड़े हो। आपका काम है सूरज की रोशनी से फायदा उठाना, सूरज का पलटाना आका का काम। इसको कहते हो कानूनी हुकूमत और एक वाकई हुकूमत। अब जब यहां आते हैं हम तो कहते देखो शियों को, शियों को देखो गुलू करते हैं, ये तो अपने इमामों को अंबिया से भी बड़ा करार देते, रसूलुल्लाह का मौजजा करार देते हैं कि चांद के दो टुकड़े कर दिए और अली अलैहिस्सलाम का सूरज को पलटा लिया तो सूरज बड़ा है चांद। अब जब यहां आते हैं तो शिया फंस जाते हैं, नहीं भाई ये तो नहीं कह सकते कि मौला एक आए पैगंबर से उफजल है, और हैं भी नहीं, जब खुद इमाम कह रहे हैं कहते हैं कि अना अब्दुल मिन अबीद मोहम्मद, मैं तो रसूलुल्लाह का एक फॉलोअर हूं, मैं तो रसूलुल्लाह का एक जानशीन हूं, रसूलुल्लाह से मैंने इल्म लिया है, तो खुद इमाम कह रहे हैं तो हम तो कह नहीं सकते। लेकिन जब बात आती है सूरज और चांद की तो चांद तो बड़ा नहीं है ना सूरज से, सूरज बड़ा है। तो हमारे वहां एक आलिम गुजरे है जो बड़ी लतीफ बात कहते थे, बड़ी लतीफ बात, आप भी गौर कीजिए। कहते देखो जब अंधेरा कम रहता है तो चांद की रोशनी ही काफी होती है उस अंधेरे को दूर करने, है ना। अल्लाह का रसूल आया कितने दिनों के लिए, 63 साल जिंदगी भाई, 23 साल तबलीग किया, है ना। तो कहा अल्लाह के रसूल ने 23 साल में वो तेरतारी की और अंधेरा छटा दिया, 23 साल में। इमामत को कितने साल रहना था, हजारों साल, तो तारीकी कितने दिन रहने वाली थी, हजारों साल, तो हजारों साल की तारीकी चाटने के लिए सूरज की जरूरत। इसीलिए अल्लाह ने अपने रसूल को चांद का मौजजा दिया और मौलाए कायनात को सूरज का मौजजा, ताकि बता सके कि देखो यह मसला चांद और सूरज की बड़ाई का नहीं है, बल्कि यह बात है कि ये जो इमामत का सूरज है उसको ज्यादा ताकतवर इसलिए रोशनी के एतबार से होना चाहिए कि उसको ज्यादा अंधेरा दूर करना। इसकी एक मिसाल और भी हो सकती है, नबी के बारे में कितने लोग इख्तलाफ करते हैं, आज कोई है जो कहता है कि अल्लाह के रसूल को हम नहीं मानते, मुसलमानों में कोई है, कोई बोले। लेकिन अगर इमामत की बात करें तो अल्लाह के रसूल इधर इस दुनिया से गए तो उधर इख्तलाफ शुरू हुआ, अल्लाह ने कहा कि मैं इन्हें इतना वाकई पावरफुल बनाऊंगा कि कोई इनकार नहीं कर सकेगा। अमर 10-20 साल इनकार भी करेगा, 25 साल के बाद 10 बार आके कहेगा अरे अली अगर आप ना होते तो मैं मर जाता था। आप देखो एक दिन इनकार किया, आप हमारे वली नहीं है, एक साल इनकार किया, आप हमारे वली नहीं है, लेकिन एक बार अल्लाह ने एक ठोकर लगाई तो कहे अली अगर आप ना होते तो हमें अल्लाह जिंदा ना रखे, अगर आप ना होते तो हम हलाक हो जाते। इसके खुद दलील है ना कि कानूनी तौर पर हाकिम और होता है, वाकई तौर पर और होता है। यही आप देखो हाल, इमाम सज्जाद हाथों में हथकड़ियां पहने हुए हैं, पैरों में बेड़ियां पहने हुए हैं, गले में तो के खारदार, और ऐसा तो कि हमारे पास रवायत है कि जब इमाम सज्जाद का इंतकाल हुआ, इमाम की शहादत हुई, तो पूरी तारीख में सिर्फ 3 ऐसी शख्सियतें हैं जिनके गुस्ल देने वाले तड़प तड़प के रोए। यह बहुत अजीब बात थी, उनमें से एक इमाम सज्जाद, कि एक इमाम
امام پنجم جب غسل دے رہے تھے تو تاریخ کہتی اتنی زور سے روئے کہ باہر جو لوگ تھے وہ بے چین ہو گئے کہ آخر امام باقر کو ہوا کیا ہے؟ اتنا صبر کرنے کے باوجود امام اتنا بڑے عظیم صبر کا مالک ہوتا ہے، اتنا صبر کرنے کے باوجود، امام باقر تو کربلا میں تھے اور کربلا سے پورے سفر میں تھے، ایسا تو نہیں تھا نہیں تھے، لیکن امام باقر اس طرح کہیں روئے نہیں جس طرح اپنے باپ کو غسل دیتے ہوئے روئے۔ بڑا عجیب جملہ ہے، جب کسی نے پوچھا آقا کیوں روئے آپ، وہ بھی 35 سال کے بعد، فرمایا تو کا زخم دیکھا تو مجھ سے قابو نہیں رہا کہ کیسی توک تھی جس نے آج تک میرے بابا کے گلے پہ وہ نشان چھوڑ دیا، اس کو یاد کر کے رو رہا۔ ایک یہ جنازہ تھا جب امام غسل دیتے دیتے روئے، اور دوسرا جنازہ وہ تھا جب تاریخ کہتی ہے یہی چوتھے امام ہیں، چوتھے امام ہیں، اور 4 سالہ بہن کو غسل دینے کے لیے غسالہ غسل خانے میں لے گئی، غسل خانے سے جب روتی ہوئی باہر آئی تو اس نے آ کر کہا آقا میں آپ کی بچی کو غسل دے دوں گا، آقا میں آئی ہوں غسل دینے کے لیے، لیکن ایک بات کا پتہ بتا دو۔ کہا پوچھو کیا پوچھنا چاہتی ہو؟ کہا بتاؤ آقا تمہاری یہ بچی کون سے مرض میں مبتلا تھی کہ اس کے سینے سے اس کا کرتا چپکا ہوا ہے، میں الگ کرنا چاہتی ہوں تو وہ کرتا الگ نہیں ہوتا ہے، اے آقا بتاؤ آپ کی بچی کس مرض میں مبتلا تھی؟ تاریخ کہتی امام زین العابدین زور سے روتے ہیں، فرماتے نہیں ہماری بہن کسی مرض میں مبتلا نہیں تھی۔ کہا پھر آقا ماجرا کیا تھا؟ کہا ماجرا یہ تھا کہ شمر نے ہماری بہن کو اونٹ پہ، ارے اس ننگی اونٹ اس پر ہماری بہن کو لٹایا، وہ بھی سینے کے بل لٹایا، اور سینے کے بل لٹایا جب اونٹ کو کھڑا کیا تو ہماری بہن تڑپ کے کہتی تھی بھوکی اما میں اونٹ سے گر جاؤں گی، اے بھیا سے چاند میں اونٹ سے گر جاؤں گی۔ اور اس ملعون کے فوجی بھی یہ منظر دیکھ کر اس سے کہنے لگے شمر تجھے کیا ہوا ہے، یہ 4 سالہ بچی ہے اس اونٹ کی پشت پہ کیسے رہ سکتی ہے؟ اسے کہا اچھا اگر تمہیں بہت رحم آ رہا ہے تو لو میں اس کا انتظام کر دیتا ہوں۔ ارباب عزا وہ ظلم کیا جو تاریخ پڑھ کے حیران ہو جاتی ہے، اس اونٹ کو بٹھایا گیا، رسی منگوائی گئی، بی بی کو اسی پشت سینے کے بل لٹا کر اس اونٹ سے باندھ دیا گیا۔ اب تاریخ امام سجاد فرماتے ہیں جیسے جیسے یہ اونٹ آگے بڑھتا تھا ہماری بیٹی کہتی تھی، ہماری بہن کہتی تھی اے بھیا سجاد ارے میرا سینہ زخمی ہو رہا، اے بھوپی اما ارے میرا سلی چھینا سینہ چلی ہو رہا، اے بھوپی اما مجھے بچاؤ۔ آپ تصور کریں دنیا میں جب بھی کوئی ایسا ہوتا ہے، جب غم کا ستایا ہوتا ہے اور کوئی مجبوری ہوتی ہے، جب کوئی باسرا نہیں ملتا، کوئی اس کو سہارا دینے نہیں ملتا، تو یقینی بات ہے اس وقت میں اس کو یاد کرتا ہے جو سب سے زیادہ ہمدرد ہوتا ہے۔ آپ سوچیں جب بی بی کو اس اونٹ پہ باندھا گیا ہوگا تو ایک بار فرات کا رخ کیا ہوگا، چچا اے چچا آؤ دیکھو، ارے تمہاری بھتیجی پہ کون سی قیامت گزر گئی، آئے اس بچی کا کیا ہوا جس کے اوپر اس طرح ظلم اٹھایا گیا، جس ظلم کو کوئی بیان نہیں۔ لا لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أيام قريب ينقلبون إلهي بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك، اے اللہ تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ ہماری اس مختصر سی عزا کو قبول فرما، اے اللہ ہم سب کو امام کے عزاداروں میں قرار فرما، اے میرے معبود شیعان علی جہاں بھی ہوں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، اے اللہ زائرین امام حسین کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم سب کو زیارت کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے معبود
تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ، ہم سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، مومنین جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو بے گھر ہیں انہیں گھر عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما، اے میرے معبود جو بیمار ہیں انہیں شفا عاجل و کامل عطا فرما، ہماری اموات پر اپنی رحمت و مغفرت نازل فرما، ان کے درجات کو بلند سے بلندتر فرما، آقا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، زمین کو آقا کے ظہور کے لیے آمادہ فرما، ہم سب کو آقا کے حقیقی غلاموں میں شمار فرما، اے اللہ ہمیں نور آل محمد سے مزین فرما، اے اللہ اس دنیا میں محبت اہل بیت اور آخرت میں شفاعت اہل بیت نصیب فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔